Yes, good morning to all. Can you hear me? आवाज आ रहा है क्या? Yes, आवाज आ रहा है क्या? Okay, we'll start. So in the last period, we have discussed about conventional representation of a cell. So certain rules are there. So we repeat that rules. First, the anode or the negative electrode at which oxidation takes place is written on the left hand side. That is, while representing a cell, first of all, the anode, that is the negative electrode, and at negative electrode oxidation takes place, is written on left hand side. Second, the cathode, that is the positive electrode at which reduction takes place, is written on the right hand side. See, this is the second point. Very simple. That is the anode or the negative electrode at which oxidation takes place is written on left hand side, while the cathode or the positive electrode at which reduction takes place is written on right hand side. Now next, a single vertical line or semicolon indicate a contact between two phases. That is, suppose a anode electrode is there and it is deep in, that is a, suppose it is made up of zinc and it is deep in zinc sulfate. So we have to write zinc is solid and this zinc sulfate is liquid. So contact between these two phases, that is zinc solid and zinc sulfate liquid or aqueous, is represented by writing the single vertical line between these two. So that is zinc solid, single vertical line means in contact with. इसके कॉन्टेक्ट में है जिंक सल्फेट, तो उसके आयन लिखेंगे हम Zn plus 2 and it is aqueous. That is very important here. Next, the anode of the cell is represented by writing metal first. वही बताया मैंने, जिंक पहले लिखेंगे, यानी लेफ्ट हैंड साइड में जब हम लिख रहे हैं कि एनोड जहां पे ऑक्सीडेशन हो रहा है उसका जो मेटल है उसको मेटल को फर्स्ट लिखेंगे. सपोज जिंक इज देयर, सो वी हैव टू राइट जिंक एंड देन मेटल आयन, और उसके मेटल आयन लिखेंगे. दैट इज जिंक को हमने जिंक सल्फेट में डीप किया है, तो जिंक इन कॉन्टेक्ट विथ जेड एन प्लस टू, वी हैव टू राइट जिंक इन कॉन्टेक्ट विथ जेड एन प्लस टू एंड इट इज द एक्वस. जिंक इज द सॉलिड, सिंगल वर्टिकल लाइन एंड इट इज, दैट इज जेड एन प्लस टू एक्वस. नेक्स्ट, द कैथोड ऑफ द सेल इज रिप्रेजेंटेड बाय राइटिंग द कैटायन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट फर्स्ट एंड देन मेटल. अब राइट हैंड साइड में आपको क्या करना है, कैथोड इलेक्ट्रोड लिखना है, तो उसके आयन लिखेंगे पहले. दैट इज फॉर एग्जांपल, दैट इज Cu प्लस टू अगर है, कॉपर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, इट इज कन्वर्टेड इनटू कॉपर. सो Cu फर्स्ट राइट Cu प्लस आयन एंड देन सिंगल वर्टिकल लाइन, दैट इज किसके कॉन्टेक्ट में है, कॉपर रॉड के. सो इट इज रिटन, दैट इज ऑन द कैथोड ऑफ द सेल इज रिप्रेजेंटेड बाय राइटिंग द कैटायन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट फर्स्ट एंड देन मेटल. राइट हैंड साइड में जब लिखेंगे तो पहले कैटायन लिखेंगे सिंगल वर्टिकल लाइन एंड देन जो मेटल है वो मेटल लिखेंगे. फॉर एग्जांपल Cu प्लस टू इसके कॉन्टेक्ट में है, इन कॉन्टेक्ट विथ, दैट इज कॉपर. द सॉल्ट ब्रिज विच सेपरेट द टू हाफ सेल इज इंडिकेटेड बाय टू पैरेलल वर्टिकल लाइन. यानी क्या करना है, दो इलेक्ट्रोड को या दो हाफ सेल को किससे सेपरेट करना है, दो जो है सिंगल वर्टिकल लाइन से. That is like this. So that indicate salt bridge. What is the function of salt bridge? It avoid the excessive mixing of, that is the two solution. Sometime molar concentration or sign are also indicated on the electrode. Yani, agar zinc sulfate ka solution 1 molar hai, so you have to write 1 molar. Jo bhi concentration activity, suppose C1 hai, so activity C1. Now by using these rule we represent one cell, that is the Daniell cell.
So consider the Daniell cell which for with following cell reaction. यानी आपको ये सेल रिएक्शन दी हुई है, उसका रिप्रेजेंटेशन आपको लिखना है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू आइडेंटिफाइड दैट इज एनोड कैथोड वेयर ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन टेक्स प्लेस. सो दिस इज द रिएक्शन, जिंक सॉलिड प्लस Cu प्लस टू एक्वस, इट गिव्स Zn प्लस टू एक्वस प्लस कॉपर सॉलिड. इट इज दैट इज द रिएक्शन ऑफ डैनियल सेल. सो इन राइटिंग अ सेल डायग्राम following points are considered. We divide cell into two half cell. First of all, आपको जो है cell दो half cell में जो है divide करना है. First is the anode and second is the cathode. You know anode is negative electrode at which oxidation takes place. अब ये reaction में oxidation किसका हो रहा है, देखिए zinc का हो रहा है. Zinc loses two electron and converted into Zn plus two ion. I have written the reaction here. That is zinc solid, it is converted into zinc plus 2 ion aqueous plus 2 electron. Electrons are lost here, so it is the process of oxidation. And here anode is the negative electron. And which side it takes place? It takes place on left hand side. So here oxidation takes place here. The zinc converted into Zn plus 2 by losing 2 electron. And here terminal is the negative side, that is left hand side, and this diagram. So how this is represented? So this is the zinc. I have written here zinc solid. Ab zinc kiske contact mein hai? Zn plus 2. Zn plus 2 ion. And it can be denoted by writing a single vertical line. Ye single vertical line humne yahan pe likhi hai. So ye ho gaya one side ka half cell reaction. Now other side, reduction takes place. So कॉपर किसमें कन्वर्ट हो, देखिए Cu प्लस टू इट एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन कन्वर्टेड इनटू कॉपर, अ प्रोसेस इन विच इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सेप्टेड. सो इट इज कॉल्ड एज दैट इज द रिडक्शन. सो इट इज अ प्रोसेस ऑफ रिडक्शन. नाउ वेयर इट टेक्स प्लेस, दैट इज हियर कैथोड इज द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड. नाउ इट टेक्स प्लेस ऑन राइट हैंड साइड. ये जो रूल देखे हमें उसी का एग्जाम्पल यहाँ पर हम बता रहे हैं. सो अब किस तरह से डिनोट करेंगे इसे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल you have to write, that is सबसे पहले आप लिखेंगे Cu plus 2 ion. देखिए Cu plus 2 ion, यहां पर हमने zinc लिखे थे oxidation में, लेकिन rule में क्या है, reduction में क्या है, जो ion है ion को पहले लिखेंगे आप. Cu plus 2 ion in contact with copper. यहां पर anode पर या oxidation पे क्या है, पहले metal लिखेंगे उसके बाद में उसके ion. लेकिन reduction में क्या होगा, यहां पर पहले जो है उसके ion लिखेंगे आप. So Cu plus 2 और किसके aqueous in contact with, किसके contact में है, copper के. So this is a half cell and this is a half cell represented. अब complete representation, आप ये दोनों को separate कैसे करेंगे, आप किससे करेंगे, fourth या fifth rule में दिया गया है, that is these are two, that is half cell are separated by complete cell diagram may be presented. अब ये दोनों को separate किससे करेंगे हम, ऐसे कोई बता सकता है क्या, this oxidation half cell reaction and reduction cell half reaction, दोनों को ये तो लिखेंगे आप. See here, zinc solid, I written zinc solid, किसके contact में है, zinc plus के aqueous, then Cu plus 2 aqueous, किसके contact में है, copper के. अब ये दोनों, ये this is one half cell, this is another half cell, oxidation half cell, reduction half cell. अब ये दोनों को किससे separate करेंगे आप, ये दोनों को S, these are the two vertical line. क्या कहेंगे, दो वर्टिकल लाइन, खड़े दो जो लाइन है उसे हम क्या कहेंगे. यस, कैन एनीबॉडी गिव द आंसर, व्हाट इज अ साल्ट ब्रिज, इट इज कॉल्ड द साल्ट ब्रिज. साल्ट ब्रिज एक यूट्यूब की होती है, साल्ट ब्रिज हम देखेंगे आगे आने वाला है. इट इज कॉल्ड एज द साल्ट ब्रिज. क्यों साल्ट ब्रिज का इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्योंकि इसमें जिंक सल्फेट, लेफ्ट हैंड साइड में जिंक सल्फेट का सोल्यूशन है और राइट हैंड साइड में कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन, तो ये दोनों सॉल्यूशन मिक्स नहीं होना. सो इट एक्ट एज ब्रिज, पुल का काम करता है, दैट इज नमक का पुल जिसे हम कहेंगे. सो इट अवॉइड द एक्सेसिव मिक्सिंग ऑफ, दैट इज टू सॉल्यूशन, वन सॉल्यूशन इज जिंक सल्फेट, अदर सॉल्यूशन इज कॉपर सल्फेट. सो इट अवॉइड द एक्सेसिव मिक्सिंग ऑफ दिस टू सॉल्यूशन. सो दिस इज द सेल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डैनियल सेल. अंडरस्टैंड, सी अगर आपको कोई भी रिएक्शन दी गई तो उसका सेल रिप्रेजेंटेशन आप लिख सकते हैं. पहले आपको
एनोड आइडेंटिफाई करना है जहां पे ऑक्सीडेशन होता है, दैट इज द नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है, विच मे बी रिटर्न ऑन लेफ्ट हैंड साइड. एंड देन वी हैव टू आइडेंटिफाई द कैथोड इलेक्ट्रोड एट विच रिडक्शन टेक्स प्लेस. देन इट टेक्स प्लेस ऑन पॉजिटिव, इट इज द कैथोड इज द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, इट इज रिटर्न ऑन द राइट हैंड साइड. एंड दीज टू इलेक्ट्रोड आर सेपरेटेड बाय यूजिंग द सॉल्ट ब्रिज. These are separated by solid. So this is zinc solid. Then single vertical line. This is the phase boundary. Yeah, zinc or zinc ion ko humne kisse separate kiya hai? This single vertical line. इसे हम zinc boundary कहेंगे. This is the anode half cell है यहाँ पे क्योंकि left hand side में है. Then two vertical line. This is the solid bridge. Then electron flow. This arrow represent electron flow. Cu plus two. That is the cathode half cell. रिडक्शन हो रहा है, किसमें कन्वर्ट होगा वो कॉपर में बाय एक्सेप्टिंग द इलेक्ट्रॉन. ये सिंगल वर्टिकल लाइन दैट रिप्रेजेंट फेज बाउंड्री एंड दीज टू वर्टिकल लाइन दैट गिव द सॉल्ट ब्रिज. सो इन दिस वे फॉर एनी रिएक्शन फॉर एनी दैट इज अ सेल वी कैन रिप्रेजेंट द सेल रिएक्शन. अंडरस्टैंड? सो दिस इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ डैनियल सेल. नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट फ्रॉम दिस टॉपिक इज that is EMF series. EMF, yes, what is the long form of EMF? E means electro, M means motive, and F means force. Electromotive force series, EMF series, electromotive force series. So what is that series? We have seen in 12th standard. Now this series is again repeated here. Ye aapka 12th mein hua hai aur yahan par repeat hua hai. So series hai ye. Which series? A series obtained when elements are arranged in decreasing order of their standard oxidation potential is called as EMF series. यानि ऐसी series जिसको जो है उसके standard oxidation potential के जो है decreasing order उतरती तरती, यानी जिसका standard oxidation potential सब में ज्यादा है उसको top में रखा गया है, फिर उससे कम जिसका है second पे रखा गया है, उससे कम थर्ड पे. सो दैट इज कॉल्ड एज द डिक्रीजिंग ऑर्डर. यानी एलिमेंट्स की ऐसी सीरीज जिसको उसके स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल के डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखा गया है, दैट इज कॉल्ड एज द ईएमएफ सीरीज. सो ए सीरीज ऑब्टेन्ड व्हेन एलिमेंट्स आर अरेंज इन डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इज कॉल्ड एज ईएमएफ सीरीज. नाउ एज वी गो डाउन द सीरीज, यानी सीरीज में हम क्या करेंगे, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है विद देयर स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. सो सीरीज में हम गो डाउन, ऊपर से नीचे जाएंगे सीरीज में, द रिड्यूसिंग पावर ऑफ द मेटल गोज ऑन डिक्रीजिंग. यानी मेटल का रिड्यूसिंग पावर क्या होता है, कम होता है. कहां से? जब हम सीरीज में ऊपर से नीचे की जानिब जाएंगे. एज वी गो डाउन द सीरीज द रिड्यूसिंग पावर ऑफ द मेटल गोज ऑन डिक्रीजिंग. यानी ऊपर से नीचे जब जाएंगे रिड्यूसिंग पावर डिक्रीज होगा. रिमेंबर दैट पॉइंट बिकॉज दे मे बी आस्क्ड इन द ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, योर एग्जामिनेशन मे बी दैट इज ऑब्जेक्टिव टाइप मल्टीपल चॉइस. सो ईएमएफ सीरीज में जब ऊपर से नीचे जाएंगे रिड्यूसिंग पावर क्या होता है, डिक्रीज होता है, इंक्रीज होता है, रिमेन्स एज इट इज और एनी अदर ऑप्शन. सो रिमेंबर दैट इट इज डिक्रीजिंग. नाउ ऑन गोइंग डाउन द ईएमएफ सीरीज द एटम और आयन हैव ग्रेटर टेंडेंसी टू गेन द इलेक्ट्रॉन. अब देखिए रिड्यूसिंग पावर क्या हो रहा है, कम हो रहा है, देन टेंडेंसी टू गेन द इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, ये भी कम हो रहा है. सो ऑन गोइंग डाउन द ईएमएफ सीरीज द एटम और आयन हैव द ग्रेटर टेंडेंसी टू गेन द इलेक्ट्रॉन. जब ऊपर से नीचे जाएंगे आप, ऊपर से नीचे जाएंगे, देन इट्स पावर टू गेन द इलेक्ट्रॉन ऑल्सो दैट इज इंक्रीजेस. सो ऑन गोइंग डाउन द ईएमएफ सीरीज द एटम और आयन हैव ग्रेटर टेंडेंसी टू गेन द, ऊपर से नीचे जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन लेने की जो सलाहियत है उनमें या जो कैपेसिटी है वो भी ज्यादा होगी, ग्रेटर होगी. नाउ इन केस ऑफ नॉन मेटल्स, अब देखिए नॉन मेटल्स में देयर रिएक्टिविटी इंक्रीजेस व्हाइल गोइंग डाउन द सीरीज. यानी रिएक्टिविटी क्या है, डिक्रीज होती है. इन केस ऑफ नॉन मेटल देयर रिएक्टिविटी इंक्रीजेस, रिएक्टिविटी इंक्रीजेस व्हाइल गोइंग डाउन द सीरीज. फॉर एग्जाम्पल इफ यू टेक योर हैलोजन, the reactivity of halogen is as follows. Chlorine is more reactive as compared to bromine, and bromine is more reactive as compared to iodine to this EMF series. So this is the definition of
EMF series. That is a series of element arranged in decreasing order of their standard oxidation potential is called as EMF series. Now we see the EMF series. So what is the property of that EMF series? If you see the series, there is the top position, this is the bottom, and this is the middle. अब देखिए टॉप में क्या रखा गया है, फ्लोरीन है, ऑक्सीजन है, हैलोजन्स है, सो दे आर एट द टॉप. एंड इफ यू ऑब्जर्व देयर स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल वैल्यू, देखिए सबसे पहले फ्लोरीन 2.87, देन अदर एलिमेंट 1.78, देन 1.51, देन अदर दैट इज क्लोरीन 1.36, देन अदर एलिमेंट दैट इज द 1.33, ऑक्सीजन 1.23, ब्रोमीन 1.09. Then other element 0.8, silver 0.80. Now if you observe, so this series here standard oxidation potential kya ho raha hai yahan pe, kam ho raha hai, decrease ho raha hai. So this is the series here in the form of that is decreasing order of their standard oxidation potential. Now if you see here in the middle or in the center, which element is there? Hydrogen is there, and remember that its oxidation potential is zero. आपको examination में आ सकता है the standard oxidation potential of hydrogen is dash dash 0, 1, 2, 3. So its answer is zero. So remember that standard oxidation potential of hydrogen is zero and it is placed in middle of the series. यानी mid series के center में रखा गया है. Now in the top, so in the top elements are placed having the positive ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. जिस एलिमेंट का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव है उसको क्या किया गया है, टॉप में रखा गया है. मिडल में किसको रखा गया है, जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जीरो है. एक ही एलिमेंट है इसमें, हाइड्रोजन, इट हैज स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दैट इज द जीरो. अब देखिए बॉटम में, देखिए बॉटम में क्या है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना है, -0.13, -0.26, -0.40, -0.45, -0.76. That is at the bottom or below. That is इसके नीचे हाइड्रोजन के नीचे जो है, बिलो हाइड्रोजन, the those elements are placed whose oxidation potential is negative. And देखिए टॉप में ऐसे एलिमेंट है जिसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव है. मिडल में हाइड्रोजन है जिसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना है, जीरो है. और बिलो या नीचे या हाइड्रोजन के नीचे या सीरीज में जो नीचे हैं, दैट इज एट द बॉटम, एलिमेंट्स आर प्लेस्ड हुज स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इज नेगेटिव. सो दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ दैट इज एएमएफ सीरीज. दैट इज इन एएमएफ सीरीज इन द टॉप दोज एलिमेंट्स आर प्लेस्ड व्हिच हैज दैट इज स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव एंड दे आर प्लेस्ड इन डिक्रीजिंग ऑर्डर. देखिए 2.87, 1.78, 1. सो दिस इज द डिक्रीजिंग ऑर्डर. नाउ इन द मिडल hydrogen is placed and its standard oxidation potential is zero. Now at the bottom or below hydrogen, those elements are placed whose oxidation potential is negative. So this is the, now while if we go down from top to bottom, that is reducing power, that is decreases, reducing power decreases. We see in the application that is how reducing power. Now this is also EMF series. I have shown by another, that is here is the electrode or elements, its reaction and its ka jo hai standard oxidation potential, that is positive hai 2.87 aur dusra element hai. Now in the center mein dekhiye, center this is the hydrogen. Hydrogen ka standard oxidation potential, this is the reaction and this is the its standard oxidation potential is zero and it is measured in volts. Remember that zero volt. And below that is below hydrogen, those elements are placed whose standard oxidation potential is negative. Here negative. This is the another. आपको कोई एक series याद रखना है. I have taken that is the two series. Now next is application of EMF series. Application of EMF series. So the first application is the reactivity of the metal. The reactivity of metal. Now the reactivity of metal depends on its tendency to lose electron.
देखिए मेटल की रिएक्टिविटी किस पे डिपेंड है, उसके इलेक्ट्रॉन खोने की टेंडेंसी पर, दैट इज द रिएक्टिविटी ऑफ मेटल डिपेंड्स ऑन इट्स टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन, दैट इज टेंडेंसी टू फॉर्म व्हाट विल हैपन, व्हाट इज मेटल, मेटल किसे कहेंगे, दोज एलिमेंट विच लूज इलेक्ट्रॉन एंड आफ्टर लूजिंग इलेक्ट्रॉन क्या फॉर्म करते हैं, दे फॉर्म द पॉजिटिव आयन। देखिए मेटल की प्रॉपर्टी क्या है, मेटल क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं, इलेक्ट्रॉन खोते हैं, एंड आफ्टर लूजिंग द इलेक्ट्रॉन दे आर कन्वर्टेड इन टू पॉजिटिव आयन एंड दैट पॉजिटिव आयन आर कॉल्ड कैटायन्स। सो दैट इज द रिएक्टिविटी ऑफ मेटल डिपेंड्स ऑन इट्स टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन, दैट इज टेंडेंसी टू फॉर्म कैटायन। दिस टेंडेंसी डिपेंड्स ऑन द मैग्नीट्यूड ऑफ स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, यानी इलेक्ट्रॉन होने की जो खासियत है, प्रॉपर्टी है, द टेंडेंसी डिपेंड्स अपॉन द मैग्नीट्यूड ऑफ स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। द मेटल विच हैज लोअर वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रेडिली लूज द इलेक्ट्रॉन, यानी जिस एलिमेंट का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है वो क्या करेंगे, इजिली इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे। अब द मेटल विच हैज लोअर वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल रेडिली लूज द इलेक्ट्रॉन एंड इट एंड फॉर्म कैटायंस, दैट इज दे फॉर्म द पॉजिटिव आयन आफ्टर लूजिंग द इलेक्ट्रॉन, सो पॉजिटिव आयन्स आर कॉल्ड कैटायंस। अब देखिए एलिमेंट, जिन एलिमेंट का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है तो वो क्या करेंगे, इजिली इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे। तो ऐसे एलिमेंट कहां पर है बताइए, तो सच अ मेटल इज सेड टू बी केमिकली रिएक्टिव मेटल। तो ऐसे एलिमेंट जो आसानी के साथ, जिसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है वो क्या करते हैं, आसानी के साथ इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं, तो उन मेटल्स को हम कहेंगे रिएक्टिव मेटल, रिएक्टिव मेटल। सो सच मेटल इज सेड टू बी केमिकली रिएक्टिव मेटल। द केमिकली रिएक्टिव रिएक्टिविटी ऑफ मेटल इंक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे की जानिब क्या हो रहा है, दैट इज स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम हो रहा है, तो जिस एलिमेंट का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम रहेगा वो क्या करेगा, इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, और जो एलिमेंट इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है दैट एलिमेंट हैज द रिएक्टिव मेटल बोलेंगे उसे। द केमिकल रिएक्टिविटी ऑफ मेटल इंक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे क्या होता है, ये रिएक्टिविटी इंक्रीज होती है in the EMF series. The metal higher in EMF series is more reactive than the metal lower in series. Like example, lithium Li plus has electrode potential of -3.05 and where K plus has electrode potential of -2.93. अभी दोनों में -3.05 और -2.93 ये दोनों में smaller कौन सा है बताइए, maths वाले माइनस है यहाँ, -3.05 और -2.93 छोटा कौन सा है इसमें, 3.05 छोटा है या माइनस, दोनों भी माइनस है, 2.93 छोटा है, विच इज स्मॉलर, यू राइट इन द चैट बॉक्स अदरवाइज, -3.05 छोटा है या -2.93। तो रिमेंबर डेट नेगेटिव वैल्यू जितनी ज्यादा रहेगी वो छोटी रहती है, अगर पॉजिटिव है तो कोई नो प्रॉब्लम, डेट इज 3.05, दोनों भी पॉजिटिव है फर्स्ट कीजिए, 3.05 और 2.93, अगर इफ बोथ आर पॉजिटिव देन दैट इज हायर वैल्यू इज द ग्रेटर, लेकिन दोनों भी नेगेटिव है तो हायर नेगेटिव, नेगेटिव जब दोनों वैल्यूज नेगेटिव हैं तो जो हायर रहेगी वो स्मॉलर रहेगी, याद रखिए -3.05 और -2.93, तो दोनों में स्मॉलर कौन सी है, -3.05 इज द स्मॉलर। देखिए जिसका मैथ नहीं है ये कंसेप्ट, देखिए माइनस है, इफ इट इज पॉजिटिव उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो बड़ा रहेगा वो पॉजिटिव रहेगा, वो ग्रेटर रहेगा, लेकिन जब दोनों नेगेटिव वैल्यू है तो उसमें जो ग्रेटर वैल्यू रहेगी वो क्या रहेगी, स्मॉलर रहेगी। तो लिथियम का, लिथियम और पोटेशियम दोनों में से किसका स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है, लिथियम का, बिकॉज इट हैज द वैल्यू -3.05, व्हाइल पोटेशियम हैज द वैल्यू, के प्लस आयन हैज द वैल्यू -2.93, इट इज हायर एज कंपेयर टू दैट इज द लिथियम। सो एज लिथियम हैज लिस्ट वैल्यू, लिस्ट यानी कम वैल्यू
of electrode potential. Therefore, lithium is more reactive. Lithium और potassium का आप comparison करेंगे तो lithium की lithium is more reactive as compared to potassium. Now, why lithium is more reactive as compared to potassium? Lithium because it has lower value -3.05, while potassium has K plus ion has -2.93, which is higher than -3.05. Okay, so this is the reactivity of the metal. Next. Now next is electropositive character of metal. Second application is electropositive character of metal. The electropositive character also depends on the tendency to lose electron or electrons. Electropositive, that is metal has tendency to form, that is to lose the electron and form the positive ion. So positive electropositive character, the electropositive character of metal also increases from top to bottom in EMF series. Electropositive character of metal also increases from top to bottom in EMF series. Now, on the basis of standard electrode potential values, metals are divided into three groups. Here, metals are divided into three groups. That is strongly electropositive metal. Electropositive jo metals hai, say they are divided into three groups. First is strongly positive metal, moderately electropositive metal, or third is weakly electropositive metal. अब इसमें strongly कौन से हैं देखेंगे हम, moderately यानी medium, और third weakly. So first is strongly electropositive metal. Metals having standard oxidation potential near about 2.0 volt. यानी जिसका standard oxidation potential कितना है -2.0 volt or more negative. जितना ज्यादा जो है उसका रहेगा वो क्या होगा, strongly electropositive metals रहेंगे. Like alkali metals, alkali metal, alkaline earth metal are strongly electropositive in nature. Alkali metal, that is sodium, potassium. ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट ए और सेकेंड ए की ग्रुप, फर्स्ट ए के ग्रुप को हम क्या कहेंगे, अल्कली मेटल्स, और सेकेंड ए ग्रुप को हम क्या कहेंगे पीरियोडिक टेबल में, अल्कलाइन अर्थ मेटल. इफ यू सी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में देखे आपने पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट ए सोडियम पोटेशियम देन रूबीडियम सीसीएम फ्रांसियम, दैट इज फर्स्ट ए के एलिमेंट्स के जो फर्स्ट ग्रुप फर्स्ट ए के एलिमेंट्स दे आर कॉल्ड अल्कली मेटल्स, एंड सेकेंड ए एलिमेंट group second A, that is they are called alkaline earth metal. So alkali metal and alkaline earth metal are, that is strongly electropositive metal. Next, moderately electropositive metals. Now metals having value of electrode potential between 0 to -2 point, in this range 0 to -0.2.0 are moderately electropositive. For example, that is aluminium, zinc, Fe, nickel, cobalt, etc. belong to this group. These elements are, that is a moderately electropositive metal. And last is weakly electropositive metal. The metal which are above hydrogen, hydrogen के ऊपर के elements and possess positive value, जिसकी value positive, अब तक हमने जो values देखे strongly में negative थी, moderately में भी negative थी, और यहाँ पर क्या है, the metal which are above hydrogen and possess positive value of electrode potential, जिस element की standard oxidation potential positive है, they are weakly electropositive metal. तो वो क्या होंगे, weakly electropositive metal. अब एग्जाम्पल देखिए, इसमें कॉपर है, मर्क्यूरी है, सिल्वर है, एक्सेट्रा, बिलोंग टू दिस ग्रुप बिकॉज दे आर इन द टॉप पोजिशन, सो दे हैव पॉजिटिव इलेक्ट्रो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. सो दिस इज द इलेक्ट्रो पॉजिटिव कैरेक्टर. नाउ थर्ड इज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मीन्स वॉट, दैट ए रिएक्शन विच वन ग्रुप इज रिप्लेस बाय अनदर ग्रुप, दैट इज लाइक अ सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. एक ग्रुप निकल जाता है, उसकी जगह क्या होता है, दूसरा ग्रुप आ जाता है, दैट इज कॉल्ड एज द डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. ए रिएक्शन इन विच वन एलिमेंट और वन मेटल इज रिप्लेस बाय अनदर मेटल हियर. सो विच मेटल इज रिप्लेस बाय विच मेटल, वी हैव टू सी हियर टू प्रिडिक्ट वेदर अ गिवन मेटल विल डिस्प्लेस अनदर फ्रॉम इट्स सोल्यूशन.
कोई एक मेटल दूसरे मेटल से कब रिप्लेस होगा. ए मेटल लोअर इन द ईवीएफ सीरीज विल डिस्प्लेस द मेटल फ्रॉम इट्स सॉल्यूशन. कौन सा ग्रुप हटता है, कोई एक सॉल्ट लीजिए आपने, उसमें एक मेटल है तो उस मेटल को निकालकर दूसरा मेटल लगाना है, तो उस सॉल्ट में जो पहला मेटल है इट हैज लोअर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, उसकी वैल्यू क्या है, लोअर होना चाहिए जो आप रिप्लेस कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल बी को जो है ए से रिप्लेस करना है, बी को ए से रिप्लेस करना है, तो बी का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कैसा चाहिए, लोअर चाहिए, कम चाहिए, और ए का स्ट्रॉन्गर. ए को हम बी से रिप्लेस कर, ए निकाल कर बी लगा सकते क्या, नहीं लगा सकते, क्यों, बिकॉज ए हैज हायर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ए का जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या है, ज्यादा है, तो ज्यादा वाले को उससे ज्यादा वाला एलिमेंट लेना पड़ेगा आपको. ए दो एलिमेंट है फर्ज कीजिए, ए और बी, ए हैज हायर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एंड बी हैज लोअर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, तो कौन रिप्लेस होगा, जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है उसको हम हटा सकते हैं, यानी बी निकालकर हम क्या कर सकते हैं, यहां पे ए लगा सकते हैं, हम ए हटाकर बी नहीं लगा सकते, क्यों, बिकॉज ए हैज हायर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. तो आपको ए को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऐसा एलिमेंट लेना पड़ेगा जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ए से ज्यादा है, ए से ज्यादा है, यानी जिस एलिमेंट का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कम है उसको हम जो है ज्यादा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एलिमेंट वैसे रिप्लेस कर सकते हैं. वी सी द रिएक्शन, ए मेटल लोअर इन द ईवीएफ सीरीज विल डिस्प्लेस द मेटल फ्रॉम इट्स सॉल्यूशन व्हिच इज हायर इन द ईवीएफ सीरीज, दैट इज द मेटल हैविंग हाई स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल व्हिच डिस्प्लेस द मेटल फ्रॉम इट्स सॉल्ट. अभी मैंने वो बताया कि जिस मेटल का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज्यादा है वो हम रिप्लेस कर सकते हैं, विच हैज लोअर वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल. और किससे रिप्लेस करते हैं, जो रिप्लेस होने वाला, जो हटने वाला जो एलिमेंट है उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कैसा चाहिए, कम. ए मेटल हायर इन द सीरीज हैज ग्रेटर टेंडेंसी टू प्रोवाइड इलेक्ट्रॉन टू द कैटायन ऑफ द मेटल टू बी पार्टिसिपेटेड टू बी प्रिसिपिटेड. फॉर एग्जाम्पल देखिए, जिंक रिएक्ट विद कॉपर सल्फेट, Zn, I have not written the reaction, but you attention on the reaction, Zn plus CuSO4. So what it form? Kya form karega? Zinc Zn plus CuSO4. Isme ek element, ek metal niklega, dusra metal aayega. Kaun sa metal niklega bataiye isme? Yes, can anybody? Which metal? Cu, copper. Copper niklega, yes. Why copper? Because copper, aap dekhenge, zinc aur copper hai. कॉपर का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जिंक से कम है, इसलिए हम कॉपर को निकालकर जो है क्या फॉर्म होगा, जिंक सल्फेट फॉर्म होगा, ZnSO4 और बाकी जो भी प्रोडक्ट होगा. अंडरस्टैंड, अब दूसरी रिएक्शन बता रहा मैं, कॉपर Cu प्लस ZnSO4, कॉपर की रिएक्शन जिंक सल्फेट से क्या मिलेगा बताइए, हो सकती क्या रिएक्शन या नहीं हो सकती बताइए. जिंक दूसरे में क्या किया हमने, कॉपर नहीं हो सकती. यस, व्हाई, बिकॉज जिंक का जो है, जिंक का जो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या है, ज्यादा है, इसलिए ऐसा एलिमेंट लेना पड़ेगा, और कॉपर का कम है जिंक से, सो दैट रिएक्शन डज नॉट टेक प्लेस बिकॉज कॉपर हैज लोअर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एज कंपेयर टू जिंक. कॉपर का जिंक से कम है, इसलिए सो पहली जो रिएक्शन थी, जिंक रिएक्ट विद कॉपर सल्फेट CuSO4, इट फॉर्म दैट इज ZnSO4 प्लस Cu, दैट इज करेक्ट. एंड सेकेंड रिएक्शन जो आपने दिए हैं, कॉपर प्लस जिंक सल्फेट does not reaction takes, reaction does not takes place. Why? Because the standard oxidation potential of zinc is higher as compared to copper. So we cannot replace zinc by copper. So we have to replace copper by zinc. So this is the displacement reaction. Yani, aapko jab displace karna hai one metal by other metal, to aisa metal se displace karenge jiska standard oxidation potential zyada hai. Next and last, reducing power of metal, reducing power. So reducing nature, what is reducing agent? Oxidation means what? That is loss of electron. Jo element electron draws karta hai, remember that. Jo element electron draws, loss karta hai, lose karta hai electron. So it act as reducing agent. Remember that. Ek dusre ke opposite hai. Oxidation mein kya hota hai? Electron lose hote hai. Aur reduction mein kya hota hai? Electron gain hote hai. तो जो एलिमेंट इलेक्ट्रॉन लूज करता है वो क्या कहलाता है, रिड्यूसिंग एजेंट कहलाता है, और जो एलिमेंट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है दैट इज कॉल्ड एज द ऑक्सीडाइजिंग एजेंट.
So reducing agent, reducing nature depends upon the tendency of losing electron. More the negative electrode potential, more is the tendency to lose the electron or electron. यानी जितना ज्यादा होगा negative electrode potential, तो उसकी tendency electron lose करने की क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी. Thus reducing nature increases from top to bottom. Reducing nature क्या हो रहा है, top to bottom increase हो रहा है in the electrochemical series. For example, अब sodium is a stronger reducing agent than zinc. Both are metal, both are reducing agent. लेकिन इसमें sodium is a stronger reducing agent than zinc. And alkali and alkaline earth metal are stronger reducing agent. As we have seen, first element sodium, potassium, then cesium, francium, etc. These are the elements of first A group. First A group, that is, they are called alkali metals. And second A, alkaline earth metal. So alkali metal and alkaline earth metal, they are stronger reducing agent. Okay, so only 3 minutes are remains. And last is oxidizing nature of non-metals. So oxidizing nature depends on the tendency. Oxidizing agent yani ki those element which accept the electron, that is called as the oxidizing agent. So oxidizing nature depends on the tendency to accept electron or electrons. Higher the value of electrode potential, higher is the tendency to accept the electron. Yani standard electrode potential ki value jitni zyada hogi, wo kya hoga, uski tendency utni zyada hogi, oxidizing power uska zyada hoga. Thus oxidizing nature decreases from top to bottom in the electrochemical series. And dekhiye, reducing power increases from top to bottom, while oxidizing power kya ho raha hai, decrease ho raha hai. Kyunki oxidizing power depends upon the positive value. Positive value jitni zyada rahegi, it act as stronger oxidizing agent. Example diye, sab mein top mein kon hai, if we see EMF series, abhi pichle humne EMF series dekhe, do maine series bataya usme. तो टॉप में कौन है, दोनों सीरीज में फ्लोरीन है और उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना है, 2.87. सो फ्लोरीन इज द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. फ्लोरीन, क्लोरीन, फ्लोरीन और क्लोरीन कंपैरिजन करेंगे तो फ्लोरीन क्या है, क्लोरीन की कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गर ऑक्सीड, बोथ आर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, लेकिन स्ट्रॉन्गर कौन है इसमें, फ्लोरीन, बिकॉज इट हैज हायर वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू, इट हैज हायर पॉजिटिव वैल्यू. सी इफ सीरीज में देखेंगे, अगर हम सी हियर फ्लोरीन 2.87, क्लोरीन के लिए कितना है, 1.36. सो फ्लोरीन इज इन द टॉप, इट हैज पॉजिटिव वैल्यू 2.87, व्हाइल क्लोरीन हैज 1.36. सो बोथ आर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नो डाउट, बट फ्लोरीन इज स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. सो दिस इज अबाउट वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज द electrochemical series and its application. So in the next period we see that is a electrolytic cell. Okay, so if you have any difficulty please ask, otherwise we will stop. If you have any problem, write in the chat box, otherwise we will leave the meeting. Okay, we will stop here.